नमस्कार। कितने दिन से आपको तकलीफ़ थी ये मुझे 31 की आधी रात को समझ ली 3-4 बजे मुझे एक बार सोते सोते ही छींक आई थी। और जब मैं ट्रैवल कर रहा था तो वो टाइम पे मुझे थोड़ा थोड़ा कुछ फील हो रहा था, तो मैंने गर्दन को ऐसे ऐसे जो मरोड़ते हैं ऐसे करके, तो मैंने रास्ते में 2-3 बार किया था। फिर रात को जब सो गया और सुबह को शायद 6 बजे के अराउंड में उठा तो मेरी गर्दन पूरी अकड़ चुकी थी। मतलब मैं ऐसे ऐसे नहीं घूम पा रहा था, ऊपर नीचे भी नहीं देख पा रहा। अच्छा, उठने और बैठने में भी तकलीफ हो रही थी? हाँ, उठने बैठने में सो जाऊँ तो सोने के बाद उठ नहीं पाता था, और बैठ जाऊँ तो बैठने के बाद जो मुझे वापस अगर लेटना है तो मैं लेट नहीं पाता था। ये साइड और ये साइड दोनों बाजू में नहीं जा पा रहा था। पेन मुझे थोड़ा सा लेफ्ट साइड ज़्यादा था। और एक्चुअली पीछे का जो हमारे C71 का जो प्लेस है, हाँ, रीढ़ की हड्डी है ऊपर की, वो उस हड्डी में मुझे इशू था। और फिर मैंने आने के शायद दूसरे या तीसरे दिन मैंने आपको कॉल किया था, तब मैंने इसका जिक्र नहीं किया था, मैंने दूसरी बातें की थी आपसे। फिर आप बोले थे कल आएंगे, तो मैंने सोचा कि आप आओगे तो मैं तभी बात कर लूँगा, लेकिन उस दिन फिर आपका नहीं आना हुआ, फिर आपका कल आना हुआ। मतलब 31 की रात को हुआ था और आज है 6 जनवरी 2021, तो समझ लीजिए आप 5 दिन बाद ये हुआ। उसके बाद आपने कुछ आयुर्वेदिक गोलियां भी मुझे दी थी और मुझे पॉइंट्स भी बिठाने के बाद थोड़ा फ्री हुआ। लेकिन अगेन कल रात को मैं जब सो गया तो वापस सिचुएशन सोने के बाद वापस वैसी हो गया, सेम एज इट इज हो गई थी। हाँ, मैंने इससे पहले वो इलेक्ट्रिक पैड भी यूज़ किया था, वो हीट पैड आता है जिससे गर्दन के लिए। तो मेडिसिन भी, पेन किलर कुछ लिया था आपने? वो भी लिया था, लेकिन उससे मुझे दिन भर ठीक रहता था। रात को सो जाऊँ वापस जाम हो जाता, ऐसे हो रहा था मेरे को। तो वो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि रात को सोने में क्या हो रहा है। फिर मैंने तकिया बंद किया, एक दिन ये बंद किया, लेकिन फिर भी वैसे का वैसे ही रहा। फिर आपने जो आज ट्रीटमेंट की उसके फोटोग्राफ्स भी लिए हैं, कुछ पहले सुइयाँ चुभाई एंड फिर जो वो वाइब्रेशन एडजस्टमेंट जो किया आपको, उसके बाद आपको काफ़ी रिलीफ हो गया? तुरंत ही, मतलब अभी एक छोटा सा पॉइंट है मुझे लग रहा है यहाँ पर बैक साइड में, लेकिन ऑलमोस्ट गर्दन फ्री हो गई। 100 में से कितना % तक फ्री हो गया ये? मुझे लग रहा है कि 95 बोल सकता हूँ। 95 तक फ्री हो गया, 95 यानी 1 से लेकर 4 तारीख तक बहुत स्ट्रगल रहा, यानी बहुत ज़्यादा दर्द में रहे। 5 तक तो रहा। कल भी गोली के बाद कल भी मुझे था ही। कल आज सुबह को नाश्ते के बाद में जब आपका जो सेकेंड डोज था आयुर्वेद का, वो लेने के बाद में थोड़ा सा रिलीफ हो गया है। और अभी जब मैंने ट्रीटमेंट किया तो पूरी तरह गर्दन घूमना शुरू हो गई थी। हाँ, लेकिन वो एक नस खींची रही थी या कुछ तो था, इसके वजह से मैं एकदम से जैसे नीचे था तो वहाँ पे बहुत पेन हो रहा था, खिंचाव बहुत आ रहा था, और पर्टिकुलर ये बाजू में ज़्यादा आ रहा था। लेकिन अभी सेशन किया आपका, एडजस्टमेंट किया, चायरोप्रैक्टिक सेशन जो आपका हुआ, उसके बाद अभी आपको पूरी तरह गर्दन फ्री हो गई? हाँ, पूरी तरह फ्री हो गई। फ्री हो गई। मिरेकल है थोड़ा सा। मिरेकल है। चलिए, धन्यवाद आपका।